तो स्वागत है आप सभी का हमारे पैठनी व्यूअर्स के यूट्यूब चैनल में। तो आज हम आपको दिखाने वाले आज ब्यूटीफुल से पैरेट और पीकॉक के बॉर्डर के साथ ओरिजिनल प्योर सिल्क पैठनी साड़ी। इसकी मैन्युफैक्चरिंग हमारी खुद की मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री में हुई है और पूरी साड़ी हैंडमेड है। बैक साइड फ्रंट साइड साड़ी के आपको दोनों में सेम मिलेगी। बॉर्डर पे देख सकते हैं आप ब्यूटीफुल से पूरा भरा हुआ बॉर्डर के साथ ये पैठनी साड़ी की डिज़ाइन है। पल्लू भी देख सकते हैं, इसमें 3 पैरेट्स का पल्लू का डिज़ाइन है। इसमें भी आपको बैक साइड फ्रंट साइड सेम ही मिलेगी, आप देख सकते हैं वीडियो में। और इसकी मैन्युफैक्चरिंग देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पर चेक कर सकते हैं। और ब्यूटीफुल से ब्लू और रेड कलर के शेड के साथ ये पैठनी साड़ी की डिज़ाइन है, जिसमें शोल्डर में क्लोज बुट्टीज का कॉम्बिनेशन और ड्यूअल टोन कलर के साथ ये पैठनी साड़ी है। ब्यूटीफुल से ये कलेक्शन है और ऐसे ब्यूटीफुल से कलेक्शंस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।